रैपिडो आप ही ने बुक किया था? जी भैया। अच्छा, ओटीपी बताइए। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी लिखिए भैया 85। अरे भैया वहाँ कहाँ पहुँच गए? ओटीपी बताना है। लिखिए ओटीपी 80। 80। अरे भैया वहाँ कहाँ पहुँच गए यार? ओटीपी बताओ तुम। इधर उधर छटक रहे हो, इधर आओ। लास्ट अंक बताओ। 12। बैठो। अरे महाराज ऊपर कहाँ बैठ गए यार? नीचे बैठो। अरे यार नीचे बैठे मतलब सीट पर बैठो। पहली बार रैपिडो बुक किए हो का? अरे महाराज तुम तो ऐसे आई के बैठ गए हो जैसे हमारी गर्लफ्रेंड हो। पीछे बैठ लो प्रभु। साला तुमको रैपिडो बुक करना कौन सिखा दिया? पूरा टाइम बर्बाद करके रखे हो। इतनी देर में तो 4 कस्टमर निपटा देते। बैठ लो सही से यार। कौन है ये लोग? अच्छा ठीक है भैया, गुस्सा मत होइए, बैठ रहे हैं। सारी बात